اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجهم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين، واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كلام المجيد وفرقان الحميد وقول الحق، بسم الله الرحمن الرحيم: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. بے شک یہ قرآن ہدایت کرتا ہے ایسے راستے کی طرف جو سب سے پائیدار، سب سے محکم راستہ ہے. ولادت باسعادت حضرت فاطمہ معصومہ معصوم حکم آپ سب کی خدمت میں ہدیہ تبریک پیش کرتے ہیں کہ وہ پاکیزہ اور بازمت بی بی ہیں کہ جو کہ امام رضا علیہ السلام کی والدہ سے، جب وہ ان کی والدہ اور امام رضا علیہ السلام کی والدہ ایک ہی ہیں، اور ان کا لقب معصومہ کریمہ اہل بیت، طاہرہ حمیدہ رشیدہ تقیہ نقیہ رضیہ مرضیہ سیدہ اخت رضا، یہ مختلف القاب ہیں. جس طرح بی بی زارہ سلام اللہ علیہ کے مختلف القاب ہیں، ان کے بھی مختلف القاب ہیں، لقب ہیں. یکم ذیکعد 173 ہجری کو آپ کی ولادت و سعادت ہے، اور وفات جو وہ 10 ربیع الثانی 201 ہجری میں ہے. اور آپ کی والدہ گرامی نجمہ خاتون ہے، جو کہ امام رضا علیہ السلام کی والدہ بھی وہی ہیں. ٹوٹل 28 سال آپ نے عمر مبارک ہے بی بی حضرت معصومہ قوم کی. بہت عظمت اور مقام ہے، جیسے میں نے عرض کیا، اور جس کے بارے میں امام معصومین علیہ السلام کی ان کی روایات، ان کی زیارت کے ثواب کے تذکرے کے بارے میں بہت ساری بیان ہوئی ہیں، اور امام معصومین نے بیان فرمایا کہ جو ان کی زیارت کرے ان کے لیے جنت واجب ہے. اللہ تعالیٰ میں کے چاہنے والوں میں سے اور ان کی زیارت کرنے والوں میں سے قرار دے، اور ان توفیق عطا فرمائے کہ ہم زیارت کر سکیں، اور قیامت کے دن ان کی شفاعت سے بہرمند فرمائے. ان کی زیارت کے جملے ہیں کہ یا فاطمۃ اشفعی لنا فی الجنہ، لیکن یہ زیارت جو ہے امام رضا علیہ السلام سے منقول ہے، کہ امام رضا نے خود جو ہے وہ زیارت بی بی معصومہ کے لیے بیان فرمائی، اور کہ جس کے اندر یہ جملے ہیں کہ یا فاطمہ تشفعی لنا فی الجنہ، اے فاطمہ ہمیں جنت میں ہمارے لیے شفاعت کیجیے گا. فَإِنَّ لَكَ عِنْدَ اللَّهِ، آپ کا جو اللہ کے ہاں ایک بہت مقام ہے، ایک بہت مرتبہ ہے. یا فاطمہ تشفعی لنا فی الجنہ فَإِنَّ لَكَ عِنْدَ اللَّهِ شَأْنُ النَّشَأْ، آپ جو ہے وہ ہمارے لیے شفاعت کیجیے گا، کیونکہ اللہ تعالیٰ کے ہاں آپ کا ایک مقام، ایک مرتبہ ہے. تو لہٰذا جو ہے وہ امام رضا علیہ السلام فرماتے ہیں کہ من زارہا حق کے معرفتہ فلہ الجنہ، کہ امام فرماتے ہیں جس نے امام حضرت معصومہ کی معرفت کے ساتھ زیارت کی تو اس کے لیے بہشت واجب ہے، جنت واجب ہے. ہم جو ہے سورہ نحل کی آیت نمبر 66 پہ پہنچے تھے، 66 بھی ہو گئی تھی، اور اس کو دوبارہ ریپیٹ کر لیتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم: وَإِنَّ لَكُمْ فِي الْأَنْعَامِ لَعِبْرَةً نُسْقِيكُمْ مِمَّا فِي بُطُونِهِ مِنْ بَيْنِ فَرْثٍ وَدَمٍ لَبَنًا خَالِصًا صَائِغًا لِلشَّارِبِينَ. فرمایا کہ اور بے شک تمہارے لیے چونپاؤں میں عبرت ہے، ایک سبق موجود ہے. کہ کس طرح کی عبرت موجود ہے؟ فرمایا کہ نسقیکم مما فی بطونہ، ہم پلاتے ہیں، ہم تمہیں سیراب کرتے ہیں اس میں سے جو ان کے پیٹ میں ہے. ان کے پیٹ میں سے کیا؟ من بین فرث ودم،
उनके गोबर और खून के दरमियान से लबनन खालिसन, खालिस दूध जो है वो तुम्हें, खालिस दूध से तुम्हें सैराब करते हैं कि सायगन लिशारबीन, जो कि पीने वालों के लिए नहायत खुशगवार है और शीनी है और बहुत जायकेदार है। यही अल्लाह ताला की आयात में से, अल्लाह ताला की निशानियों में से, यानी अल्लाह ताला की बहुत सारी आयात, बहुत सारी निशानियां हैं और अल्लाह ताला के इल्म व हिकमत और तदबीर को बयान करती हैं। उसी तदबीर इलाही में से एक एक तदबीर जो बयान की जा रही है कि किस कदर खुदा ताला की इल्म व हिकमत और तदबीर कार फरमा है कि वही जानवर जिनके पेट के अंदर गोबर भी है, खून भी है, ये सारी चीज़ें मौजूद हैं, लेकिन वो वहीं से एक दूध जो कि इंतहाई जायके वाला, इंतहाई गजाइत वाला दूध है, वहीं से निकलता है कि जिसके अंदर जो है वो किसी गोबर की या खून की या किसी और चीज़ का जायका नहीं है, बल्कि एक जायका भी उसका अलग सी जायका है कि जो पीने के लिए मुफीद भी है, खुशगवार भी है। तो ये अल्लाह ताला की निशानियों में से है कि किस तरह से अल्लाह ताला जो है वो इस वही जो जानवर जो कि घास खा रहे हैं, चारा खा रहे हैं, उसी से जो है वो गोबर भी है और उसी के उनके पेट के अंदर जो है वो खून भी है, लेकिन वहीं से जो है वो एक बेहतरीन जो है वो गजाइत से लबरेज जो है वो दूध भी निकलता है। ये अल्लाह ताला की ख़ास निशानियों में से और इबरत है। ये फरमाया गया कि इबरत है, इबरत इसलिए कि इंसान जो है वो उबूर करे। इबरत उबूर से है। उबूर क्या मतलब क्या होता है, यानी ज़ाहिर से हकीकत की तरफ उबूर करना, यानी फ़कत ज़ाहिर तक ना रहना। इबरत का मतलब होता है उबूर करना ज़ाहिर से बातिन की तरफ और हकीकत की तरफ, यानी इंसान उसके बारे में सोचे तो इस हकीकत को पा सकता है कि इसके पीछे एक तदबीर कार फरमा है, इसके पीछे किसी की इल्म और हिकमत कार फरमा है। ये इत्तेफाकी अमर नहीं है, यानी हर चीज़ को हम इत्तेफाक कह के गुजर जाएं तो मुमकिन नहीं है। कायनात में कोई भी चीज़ इत्तेफाकी नहीं है, बल्कि इसके पीछे इल्लल असबाब मौजूद है। अगर इतनी वसी और इस कायनात को, इस तमाम निज़ाम कायनात को जो कहते हैं, जो मटेरियलिस्ट हैं, जो एथिज्म के कायल हैं, जो कि खुद जो कहते हैं असल खुदा नहीं है या असल जो है वो मादा परस्त हैं, तो वो कहते हैं कि बस ये इत्तेफाकात का, दुनिया इत्तेफाकात का मजमूआ है, ऑटोमेटिकली सारा निज़ाम चल रहा है, ऑटोमेटिकली ये निज़ाम वजूद में आ गया, ऑटोमेटिकली इत्तेफाक से जो ज़मीन भी बन गई, इत्तेफाक से ये सारे फल फूल भी लग गए, नहरें भी बन गई, इत्तेफाक से ज़मीन के जो है वो सूरज के गिर्द गर्दिश भी कर रही है, इत्तेफाक से चांद भी, ज़मीन, सारे इत्तेफाकात का मजमू है। यानी किस हद तक इंसान इत्तेफाकात, यानी कि मुमकिन है हमारी ज़िंदगी में भी आए कोई इत्तेफाकात मुमकिन है, जब तक हम घर ना बने घर नहीं बनता, जब तक हम कोई छोटी से छोटी चीज़ के लिए कोई प्लानिंग ना करें, वो प्लानिंग उस वक्त तक वो चीज़ नहीं वजूद में आती। तो फिर अगर हमारी ज़िंदगी में इस तरह से इत्तेफाकात से कोई चीज़ वजूद में नहीं आ सकती, तो पूरी कायनात और पूरी निज़ाम, पूरा सिस्टम कैसे इत्तेफाकात से वजूद में आ गया। तो बहरहाल ये अल्लाह ताला की निशानियों में से है कि जिनके ज़रिए से इंसान इबरत हासिल कर सकता है। इस कायनात के अंदर अल्लाह ताला की निशानियाँ जो है वह फैली हुई हैं, बिखरी हुई हैं, इसलिए मिसालें देता है अल्लाह ताला उन चीज़ों के ज़रिए से कि जो हमारे लिए सामने मौजूद हैं, जिनको हम दर्क कर सकते हैं और जिनके हकायक तक पहुंच सकते हैं। अब जो है वो आगे बढ़े तो फरमाया कि इसी तरह आप दरख्तों को तो देख लें, फलों को देख लें, उसमें भी इबरत मौजूद है। वमिन समरातिन नखील वल अनाब तत्तखिज़ून मिनहु सकरन व रिज़्कन हसनन, और इसी तरह से खजूर के और दरख्तों और अंगूर के बेल या अंगूर के दरख्तों में से जो फल हैं, मिन समरात नखील यानी खजूर और अंगूर में से जो फल हैं, उन फलों को तत्तखिज़ून मिनहु सकरन, इन फलों से तुम जो है वो बनाते हो कुछ ऐसी चीज़ें कि जिससे जो नशावर चीज़ें, मसलन
शराब वगैरह भी तुम बनाते हो, लेकिन उन्हीं से रिस्कन हसनन भी है, उससे एक पाकीज़ा रिस्क भी मौजूद है, इसको बेहतर तौर पर भी इस्तेफादा किया जा सकता है। इन नफीजालिकल आयतन ले कौमी याकिन, बेशक इसमें निशानी है उस कौम के लिए कि जो याकिलून, जो कि अक्ल से काम लेते हैं और चीज़ को समझते हैं। अब यहाँ पे भी जिस तरह से दूध इंसानी बदन के लिए, इंसानी सेहत के लिए एक बेहतरीन मुरक्कब है कि जिसके अंदर हर चीज़, हर तरह के विटामिन मौजूद हैं, हर चीज़ जो कि दूध अगर वाकई खालिस हो, तो आजकल तो खालिस दूध मिलता नहीं है, खैर इतनी नाखालसी आ गई है, तो खालिस हो तो उसके अंदर हर तरह की गजाइत मौजूद है कि जो इंसानी बदन के लिए बहुत ही मुफीद है। और इसी वजह से इंसान के लिए सबसे पहली खुराक अल्लाह ताला ने दूध रखी है, माँ की, दूध की सूरत में। यानी दूध ऐसा बेहतरीन, जो ऐसी बेहतरीन गज़ा है कि जिसके अंदर तमाम गज़ाई अज्जाश मौजूद हैं, और इसको अल्लाह ताला ने जानवरों के ज़रिए से हमें मुहैया किया। और इस तरह से फल भी, कि फलों के अंदर एक ख़ास, हर फल की अपनी गज़ाइत है, उनमें से जो खजूर है और अंगूर है, जो इंसानी जिस्म के लिए नहायत मुफीद हैं और एक नहायत मौजूं गज़ा है, कि जिसमें जिनके बामी तनासब और मौजूनियत इसके अंदर पाई जाती है और मालूम होता है। और यह इन दोनों को एक साथ जिक्र करना भी हिकमत से खाली नहीं है, कि खजूर और अंगूर को एक साथ जिक्र करना भी शायद इनके अंदर एक ख़ास गज़ाइत जो है वो मौजूद है कि जो इंसानी बदन के लिए, इंसानी सेहत के लिए ज़्यादा मुफीद है। लेकिन इन्हीं से लोग गलत फ़ायदा भी उठाते हैं, इससे लोग नशे की चीज़ें भी बनाते हैं, इससे शराब भी बनाते हैं, और लेकिन ये कि इससे रिज़्क हसन के तौर पर भी इस्तेफादा किया जा सकता है। ठीक है, फरमाया कि इसी से रिज़्क हसन, इसको पाकीज़ा रिज़्क के तौर पर जो है वो इस्तेफादा किया जा सकता है। तो बस ये अल्लाह ताला की निशानियों में से हैं कि इंसान जो है वो अगर चाहे तो अल्लाह ताला की इस वाहदानियत को यहाँ से दर्क कर सकता है, अल्लाह ताला के मुदब्बिर होने को, मुदब्बिर कायनात होने को इससे दर्क कर सकता है। और फिर फरमाया कि तीसरी चीज़ शहद की मक्खी है, यानी ये गज़ाइत से भरपूर चीज़ें जो इंसानी ज़िंदगी के लिए, इंसानी जिस्म के लिए नहायत मुफीद है, उनका तज़किरा किया जा रहा है। अब एक इसी तरह दूध का जिक्र आया, फलों में से जो है खजूर और अंगूर का जिक्र आया। अब तीसरी चीज़ जो जिक्र की जा रही है वो शहद है, और शहद के लिए, शहद कहाँ से पैदा होता है? पर मैं वाओहा रब्बू का इला नखल, और वही की यानी हुक्म दिया तेरे रब ने शहद की मक्खी को, अनितखजी मिनल जिबाल बुयूतन, के तुम इख्तियार करो पहाड़ों में घर, ये पहाड़ों में अपने घर बनाओ, और वमिन शजरे, और दरख्तों में भी, वमिम्मा यारिशून, और उन बेलों पर के जो बेलें वो चढ़ाते हैं, और बेलें जो है वो कंजू कुछ अंगूर की बेल या दूसरी चीज़ों की बेलें जो चढ़ाते हैं, उनमें अपने छत्ते बनाओ, अपने घर बनाओ। ये अल्लाह ताला की ख़ास हिकमत और ख़ास दस्तूर के मुताबिक शहद की मक्खी की फितरत में, जबिल्लत में अल्लाह ताला ने रख दिया। यहाँ पे वही से मुराद वो वही नहीं है कि जिसको वही रिसाली हम कहते हैं, कि जो अम्बिया की तरफ अल्लाह ताला वही फरमाता है, बल्कि ये वही इस माने में है कि अल्लाह ताला ने उसकी जबिल्लत में, उसकी फितरत में ये चीज़ वदियत फरमा दी, कि ताकि वो अपने घर जो है वो पहाड़ों के ऊपर, दरख्तों पर, या इन बेलों के ऊपर, इन छतों के ऊपर अपने घर बनाए, अपना छत्ता बनाए, ताकि उसमें जो है वो शहद जो है वो जमा करें। ये अल्लाह ताला ने उसकी फितरत और जबिल्लत में रख दी, और इब्तदाई खिलकत इंसान से लेकर अभी तक शहद की मक्खी यही काम कर रही है। ये नहीं कि कभी आप उसके शहद उतार लेते हैं और वो तैयार कर लेती है, आप जो है वो उसके शहद के छत्ता काट के ले लेते हैं और वो नाराज़ हो जाए, कहे शहद की मक्खियाँ हड़ताल कर दें कि आज के बाद हमने शहद नहीं बनाना, जो इंसान जो है वो हमारा शहद जो है वो चुरा लेते हैं। नहीं, अल्लाह ताला ने उसकी फितरत और जबिलत में रखा है, दोबारा शुरू कर देते हैं,
आप उसके शहद की छत्ता काट लेते हैं, शहद निकाल लेते हैं, थोड़ी सी भागती हैं, इधर उधर जाती हैं, उससे होती हैं, दोबारा शुरू कर देती हैं, नए सिरे से दोबारा बनाना शुरू कर देती हैं, फिर काट लेता इंसान, फिर बनाने। अल्लाह ताला ने उनकी फितरत जबिलत में ये रखा है कि उनका उन्होंने यही काम करना है। फिर ये दस्तूर भी दिया, सिर्फ छत्ता ना बनाओ बल्कि दस्तूर दिया कि तुम कुली मिन कुल समरात, फिर तुम खाओ तमाम फलों में से, यानी मुख्तलिफ फलों का रस लेके आती है, और यानी ये मुरक्कब है मुख्तलिफ फलों का। तुम अकुली, फिर तुम खाओ मिन कुल समरात, फलों में से, तमाम फलों से तुम खाओ, यानी उनका रस चूस के ले आओ। फसलों की सोबला रब्बे का, बस तुम चलती रहो अपने रब के रास्त तस्खीर शुदा रास्तों में, यानी फसलों की सोबला रब्बे का जुलुल्ला, तुम चलती रहो अपने रब के रास्तों में, जुलुल्ला यानी आजजी के साथ, इंकसारी के साथ, नरमी के साथ। तो और ये अल्लाह ताला ने जो है वो उसके फितरत में वदीयत किया और उसको हुक्म दे दिया है। यख्रुजु मिन बुतूनिहा शराबुन मुख्तलिफुन अलवानुहु, और निकलता, अब ये जो है शहद की मक्खी वो रस चूस लेती है, वो उसका जिस बदन बन जाता है, बदन का हिस्सा बन जाता है, वो खा लेती है रसों, मुख्तलिफ फलों का रूह और मुख्तलिफ फूलों का रस चूसती है। तो उसके बाद क्या है, उसके पेट से निकलता है, यख्रुजु मिन बुतूनिहा, उसके पेट से निकलता है ऐसा मादा, ऐसा मशरूब के जिसके रंग मुख्तलिफ हैं। फ़ी है शिफा उन लिन्नास, इसमें लोगों के लिए शिफा है। इन नफ़ी ज़ालिकल आयतन लिक़ौमी यतफ़क्करून, बेशक इसमें निशानी है उस कौम के लिए जो कि यतफ़क्करून सोचते हैं। अब ये ख़ुद शहद की मक्खी का रहना, शहद की मक्खी का छत्ता, किस डिसिप्लिन से वो रहती हैं, किस डिसिप्लिन से उन छतों को बनाती हैं, उसके एंगल्स, वाकई उसके अंदर इंजीनियरिंग मौजूद है। और आज जदीद रिसर्च जो है वो बताती है, आप देखें शहद की मक्खी के ऊपर जो रिसर्च की गई है, कितने मुनज़म दास उसका छत्ता होता है, और उसके जो खाने बने होते हैं सब का एक एंगल होता है, और इतना जो है उनकी मेयरमेंट बराबर होती है कि यानी इंजीनियरिंग उसके अंदर है कि अल्लाह ताला ने उसकी फितरत उसकी वदियत में रखी है कि किस तरह से वो खूबसूरती से वो एंगल्स बनाती है। और फिर उसके छत्ते के अंदर जो डिसिप्लिन मौजूद है, काम करने वाले अलग मौजूद हैं, गज़ा लाने वाले अलग मौजूद हैं, वहाँ पे हिफाजत करने वाले अलग मौजूद हैं, मलका अलग मौजूद है, मलका का काम क्या है, वहाँ पे हिफाजत करने वालों का काम क्या है, जो शायद वो चूस के लेके आती है, रस चूस के लेके आती है, वहाँ पे उनको चेक किया जाता है, यानी अतः अगर कोई जहरीला जूस ले चूस के ले आए रस या गलत लेके आए, अतः उसको सख्त सज़ा दी जाती है, उसको वहीं पे उसकी गर्दन काट के उसको फेंक दिया जाता है। इतनी और डिसिप्लिन, इतना अजीब सिस्टम उसके अंदर मौजूद है, ये किसने करार दिया। फिर इमाम का जो खुतबा भी मौजूद है मौला अली का नजर बुलाम, शहद की मक्खी के बारे में, मोर के बारे में, ये अजायब खिलकत हैं, अल्लाह ताला की खिलकत के अजायब मौजूद हैं, अजीब निज़ाम उसमें रखा है। और फिर अल्लाह ताला ने इसके अंदर इतनी गजाइत रखी है, और इस तरह के ये इंसानों के लिए शिफा का बायस बनता है शहद। अगर खालिस शहद आपको मिले तो बहुत सारी बीमारियों के लिए जो है वो शिफा है, और इसके अंदर एक ख़ास गजाइत अल्लाह ताला ने रखी है। फरमाया, खुद ही फरमाया कि शफा उल्लिन्नास, इसके अंदर लोगों के लिए शफा है। तो ये अल्लाह ताला की हिकमत और अल्लाह ताला की तदबीर की निशानियां हैं। आयातन लिकौमी याकिलून, उस कौम के लिए जो अक़ल से काम लाते हैं, उस कौम के लिए जो फ़िक्र करते हैं, सोचते हैं, उनके लिए ये निशानी है कि वो देखे और इस तरीके से दर्क कर सकता है कि अल्लाह ताला किस तरह से जो है वो नज़्म, इस कायनात का नज़्म चलाता है। आप जो है वो इसके बारे में ज़रूर देखिएगा, शहद की मक्खी के बारे में बहुत सारे जो है वो उसकी हिकमतें बयान की गई हैं, और जदीद रिसर्च भी शहद की मक्खियों के बारे में मौजूद है, उसके छत्ते के बारे में कि उसके में मलका मौजूद होती है जिसकी सल्तनत होती है, दरबान होते हैं, और इसी तरह से
एक दस्ता होता है जो गैंडों की हिफाजत पर मामूर होता है, एक ग्रुप होता है जो बच्चों की हिफाजत के लिए मामूर होता है, एक दस्ता होता है जो मेमारी के लिए होता है, जो ख़ास उस छत्ते की ख़ास एंगल्स में जो है वो एक मुसद्दस शक्ल में जो है वो खाने बनाता है और उसको जो है वो छत्ते को तरतीब देते हैं। चूँकि तादाद जो जो बढ़ती जाती है उस छत्ते की वो सद भी बढ़ती जाती है, यानी वो मुसलसल तामीर का काम भी चलता रहता है, ये नहीं कि रुक जाता है। यानी हर तकसीम की होते हैं कामों को, फार्मों का रस लाने वाली और होती हैं, वो छत्ते के ऊपर जो काम करने वाले एक दस्ता होता है वो अलग होते हैं। ठीक है, तो ये नहीं इतना मुनज़्ज़म सिस्टम है कि इंसान की अक्ल हैरान रह जाती है कि छोटी सी मक्खी को अल्लाह ताला ने क्या कुछ सिखा दिया है। तो ये आयात हैं, ये निशानियां हैं उस कौम के लिए जो कि फिक्र से काम लेते हैं, फिक्र करते हैं कि ये किसने ज़ात ने इन्हें इतना शऊर अता फरमाया है, किस ज़ात ने इनकी जबिल्लत और फितरत में ये चीज़ रख दी है कि इस तरह का रस लेके आए, मुख्तलिफ फलों से रस लेके आए, साफ सुथरा रस लेके आए, फिर इस तरह से जो है वो तरतीब से जो है वो गज़ा से भरा जो है वो शहद तैयार करे। तो ये अल्लाह ताला की कुदरत और हिकमत और तदबीर की निशानियों में से है। फिर फरमाया कि वल्लाहु खलकुकुम थुम्मा यतवफ्फाकुम, और अल्लाह ही है जिस जिसने तुम्हें खल किया है फिर तुम्हें वो मौत देगा, तुम्हें वफात देगा, तुम्हें मौत देगा। वमिनकुम मन युरद्दु इला अर्ज़िल उमर, तुम में से कुछ ऐसे हैं कि जिनको अल्लाह लंबी उम्र दे देता है, यहाँ तक कि अर्ज़िल उमर यानी इस उम्र तक पहुँच जाते हैं कि जो इंतहाई नाकारा उम्र है, कमज़ोर तरीन उम्र है, यानी जब तुम बहुत कमज़ोर हो जाते हो। यानी तुम में से कुछ ऐसे हैं जिनको पहुँचा दिया जाता है, लौटा दिया जाता है, इला अर्ज़िल उमर इन उम्र के इंतहाई कमज़ोर हिस्से में, कि जो कि बदतरीन उम्र का हिस्सा है, यानी इंसान ना कुछ खा सकता ना पी सकता ना हिल सकता है, लेकिन ला यालम बाद इल्म शैया, ताकि उम्र के इस हिस्से में पहुंच के ना वो कुछ ना जाने, बहुत सारे जानने चीज़ों के जानने के बाद जो है वो बाद इल्म शैया, कुछ चीज़ें जानने के बाद कुछ चीज़ें जो उसको ज़िंदगी में याद थी वो भी भूल जाए, लिकैला यालमा, ताकि सब कुछ जानने के बाद फिर कुछ ना जाने। और फरमाया कि इन्नल्लाह अलीमुन कदीर, बेशक अल्लाह कुदरत वाला भी है, अलीम जानने वाला भी है और कुदरत वाला भी है। इंसान की पूरी ज़िंदगी को खुलासा जो इस आयत में कर दिया कि तुम्हें अल्लाह ने ही खल किया है, तुम्हें वही मौत देगा है। कुछ लोग जल्दी चले जाते हैं, कुछ को अल्लाह ताला लंबी उम्र दे देता है, यहाँ तक कि वो इस हद तक बूढ़े हो जाते हैं कि वो जिस्मानी ताकत से भी महरूम हो जाते हैं, दिमागी ताकत से भी महरूम हो जाते हैं, अक्ल भी उनका ज़ायल हो जाता है। यानी वो शख्स जो अपने जिस्म पर नाज करता था, अपनी ताकत पे नाज करता था, जो कि तकब्बुर करता था, जो कि अपने इल्म पे नाज करता था, जो अपने हुनर पे नाज करता था, उस बुढ़ापे की वजह से इस कदर ज़ईफ़ हो जाता है कि वो हिल नहीं सकता, कुछ सोच नहीं सकता, कोई उसको समझ नहीं आती, कोई चीज़ उसको याद नहीं रहती। ठीक है, तो ये इस चीज़ की तरफ अलामत है कि इंसान को मुतवज्जे किया जा रहा है कि इंसान तू अल्लाह की कुदरत और अल्लाह ताला की इल्म के मुकाबले में तुम्हारा इल्म कुछ नहीं, अल्लाह की कुदरत के मुकाबले में तुम्हारी कुदरत कुछ भी नहीं, लिहाजा तकब्बुर की ज़रूरत नहीं, लिहाजा अकड़ने की ज़रूरत नहीं। अगर तुम्हें अगर थोड़ा बहुत इल्म दिया गया है तो कलील है, मा उतीतुकुम इल्ला कलील, तुम्हें जो इल्म दिया गया है इंतहाई कलील इल्म दिया गया है, एक थोड़ा सा इल्म दिया गया है, और इंसान के पास आता है तो उस पर इतराने लगता है, तकब्बुर करने लगता है, गुरूर करने लगता है, अपने आप को जो है वो बड़ा बयान करते हैं, मैं बड़ा जो है वो पढ़ लिख के हूँ, मैंने बड़ी PhD कर ली है, मैंने फलां कर लिया, मैंने फलां कर लिया है। ठीक है, इतराने लगता है, कुछ भी नहीं तुम्हारे पास इल्म, अगर वो चाहे तो अल्लाह ताला तुम्हें एक ऐसी उम्र में ले जाएगा तो तुम्हारे पास वो कुछ नहीं रहेगा, वो भी जो इल्म दिया गया वो भी छीन लेगा, तुम्हारी अक्ल काम नहीं करती, तुम्हारे इल्म जो दिया गया था वो भी ख़त्म हो जाता है। ठीक है, इंसान के अंदर जो तकब्बुर है, गुरूर है, वो भी ख़त्म हो जाता है, इस हद तक कि
जो है वो अपनी नाक साफ नहीं कर सकता, अपने साथ गलाजत लग जाती है उसको साफ नहीं कर सकता, यानी इस हद तक बेचारा हो जाता है। इसलिए तो मौला फरमाते हैं कि इंसान तो किस गुरूर और किस तकबर में मुबतला है, किस गुरूर और किस तकबर, किस बुनियाद पे तकबर करता है, गुरूर करता है, जबकि तेरी इब्तिदा नुतफा है व आखिरु जीफा और आखिर मुर्दार है, और दरमियान में जो है वो गलाजत का ढेर उठाए हुए फिर रहा है कि तुम्हारी इब्तिदा नुतफा है, तुम्हारी आखिर जो है वो मुर्दार है, और दरमियान में तुम गलाजत का वो उठाए फिर रहे हो, तो किस बुनियाद पे तुम गुरूर करते हो, किस बुनियाद पे तकबर करते हो, इंसान को मुतवज्जे किया जा रहा है। फिर फरमाया वल्लाह फज़ला बाज़कुम अला बाज़िन, और अल्लाह ही है कि जिसने फजीलत दी तुम में से बाज़ को बाज़ पर, बाज़ को बाज़ पर फजीलत दी। फिर रिज्क, रिज्क में फमल्लज़ी फज़िलु बिरादी रिज्क़हिम अला मा मलकत अयमानुहुम फहुम फीहि सवाउन अफा बिनिअमतिल्लाहि यजहदून। फरमाया कि फिर जिन्हें फजीलत दी गई वो अपना रिस्क अपने गुलामों को, अपने से नीचे वालों को देने वाले नहीं, उनसे उनको रिस्क नहीं देते। फमल्लज़ी फुज़िलु, जिन्हें फजीलत दी गई है, थोड़ा रिस्क उनको दे दिया गया है, थोड़ा माल दे दिया गया है, तो वो इनकारी हैं कि वो बिरादी रिस्क हैं, अपने रिस्क में से थोड़ा सा रिस्क दे दें उन लोगों को, अलामा मालक तईमान, जिनके ऊपर उनकी मलकियत है, जो उनके नौकर हैं, जो उनके ग़ुलाम हैं, उनको थोड़ा सा रिस्क देने में कतराते हैं। फहूँ फी सवाउन, हालांकि वो भी इसमें मुसावी हैं, कि क्यों नहीं देते कि ऐसा ना हो कि वो उसमें रिस्क में बराबर हो जाएं। अफ़बानी अमतिल्ला यजहदून, क्या ये अल्लाह की नेमत से इनकारी हैं, अल्लाह ताला की नेमत से मुनकर हैं। तो यहाँ ये तवज्जो दिलाई जा रही है कि अल्लाह ही ने तुम्हें रिस्क दिया है, अल्लाह ने तुम में से बाज़ को रिस्क के बाद फजीलत दी, ये बाज़ को रिस्क ज़्यादा दे दिया, बाज़ को कम दे दिया, बाज़ के पास माल ज़्यादा है, बाज़ के पास कम है। ठीक है, ये अल्लाह ताला का एक निज़ाम है, एक सिस्टम है। बहरहाल इसके पीछे भी असबाब मौजूद हैं, सबब मौजूद हैं। तो अगर अल्लाह ताला ने किसी को अगर रिस्क ज़्यादा दे दिया, किसी को कम दे दिया, तो वो रिस्क में जो अल्लाह ताला ने उसको दे दिया वो उसमें कंजूसी बरतता है, और वो अपने जो नीचे हैं, जो कम, जिनके पास रिस्क कम है, या उनके ग़ुलाम हैं, जो उनके नौकर हैं, उन पर अपना माल खर्च करने में से कतराता है कि ऐसा ना हो कि ये भी मेरे बराबर हो जाए, इनके पास भी रिस्क ना आ जाए कहीं। ठीक है, ये कंजूसी से काम लेता है, बुख़ल से काम लेता है। तो अल्लाह ताला फरमा रहा है कि जो है वो क्या तुम अपने अल्लाह ताला की जो नेमत है उस नेमत को तुम रोकते हो, यानी मोहताजों को अदा करने से रोकते हो, यानी अल्लाह ने तो अपनी नेमत तुम्हें फरमान अता की है, लेकिन तुम उस अल्लाह की नेमत के सामने पुल बांधते हो, अल्लाह की नेमत के सामने रुकावट डालते हो कि ये नेमत, अल्लाह की नेमत से दूसरे इस्तेफादा ना कर सके। यानी अगर इंसान सोचे उस चीज़ को दर्क करे कि अगर हमारे पास कोई नेमत मौजूद है, हमारे पास कोई रिस्क मौजूद है, अगर माल मौजूद है, तो अल्लाह ताला का अता करता है। इंसान ये समझता है जी मैंने मेहनत की है, मैंने कोशिश की है, मैंने खुद कमाया है। नहीं, अगर आपको अल्लाह तौफीक ना देता, अगर अल्लाह ताला आपको जो है वो आपके वजूद में ताकत ना रखता, कुदरत ना रखता, आपको वसाइल इसबाब फराहम ना करता, तो क्या आपके पास रिस्क आ जाता? नहीं आता। ठीक है, तो लिहाजा अल्लाह का दिया हुआ रिस्क, अगर अल्लाह के दिए हुए रिस्क में से दूसरों को, मोहताजों को, गरीबों को, मिस्कीनों को अगर तुम थोड़ा दे देते हो, तो ये शुक्र नेमत है। ये अल्लाह के नेमत के ऊपर शुक्र अदा कर रहे हैं कि खुदा तेरा शुक्र है, तूने मुझे नेमत से नवाजा, उस नेमत में से मैं चंद मोहताजों को भी, उनका भी जो है वो बायस बन रहा हूँ। और ये तौफीक इलाही है, अगर कोई इस तौफीक से इस्तेफादा करे कि अल्लाह ताला जो है वो उसके लिए उसको बायस खैर करार दे रहा है कि उसके वसीले से किसी को रिस्क मिल रहा है। ठीक है, रिस्क तो अल्लाह ताला ने देना है, अगर उसके वसीले से मिल रहा है, किसी को रिस्क मिल रहा है, तो ये तो बहुत बड़ी अल्लाह ताला की तरफ से तौफीक हो जाएगी उसके लिए, अगर इस चीज़ को इंसान समझे। लिहाजा लेकिन इंसान फरमाते हैं कि ये जो है वो बुखल से काम लेता है, तो दर हकीकत क्या करता है, ये नाशुक्री करता है, अल्लाह की दी हुई नेमत को क्या करता है, रोकने की कोशिश करता है।
और फिर बहरहाल अल्लाह ताला जो है वो आजमाता है इसके ज़रिए से, रिस्क देकर आजमाता है, कहीं लेकर आजमाता है, दोनों सीटों से आजमाता है। और इंसान जो है वो अगर कामयाब हो जाए इस आजमाइश में तो अल्लाह ताला उसको जो है वो दुनिया में भी और आखिरत में शहादत से माला माल फरमाता है। फिर फरमाया कि फिर फरमाया वल्लाहु जाअल लकुम मिन अनफुसिकुम अज़वाजन, और अल्लाह ने तुम्हारे लिए तुम्हारी नफ्सों से अजवाज करार दी, तुम्हारी जिन्स से बीवियां करार दी। वजअल लकुम मिन अज़वाजिकुम बनीन व हफदतन, और उसने तुम्हारी बीवियों से तुम्हें बेटे और पोते अता फरमाए। व रज़क़कुम मिन तय्यिबात, और तुम्हें पाकीज़ा चीज़ें रिज़्क के तौर पर अता कीं। अफ़ बिल बातिल युमिनून, तो क्या तुम बातिल के ऊपर ईमान लाओगे। व बनेमतिल्लाह हुम यकफिरून, और अल्लाह की नेमत से वो इनकार करेंगे। तो यानी ये अल्लाह ताला अपनी नेमतों को याद दिला रहा है कि अल्लाह ताला ने अगर तुम्हें माल दिया, जैसे गुज़श्ता आयत में फरमाया कि अल्लाह ताला ने तुम्हें माल दिया, अब यहाँ दूसरी चीज़ जो कि है इंसान को औलाद की नेमत से नवाजा। फरमाया कि अल्लाह ताला ने औलाद के लिए किससे तुम्हें, पहले तुम्हें तुम्हारी नफ्सों से तुम्हारी ही तरह की जो है वो तुम्हारे लिए बीवियां करार दी, और फिर उनसे तुम्हारे लिए औलाद करार दी, फिर औलाद से आगे औलाद, तुम्हारे पोते पर पोते, तुम्हारे नवासे, ये एक पूरा जो है तुम्हारी फैमिली तश्कील पाई, तो इंसान के पास औलाद आ गई, माल भी आ गया, औलाद भी आ गया, और तुम्हें पाकीज़ा चीज़ों में से रिज़्क़ अता फरमाया। तो ये अल्लाह ताला की नेमतें, अगर नेमतें अल्लाह ताला देता है तो अब इसके बाद तुम जो है अल्लाह ताला की अलूहियत के मुनकर हो जाओ, अल्लाह की अबूदियत के मुनकर हो जाओ, अल्लाह ताला की रबूबियत के मुनकर हो जाओ, ठीक है। तो क्या फरमाया कि अफा बिलबातिल युमिनून, क्या ये बातिल के ऊपर ईमान रखते हैं और अल्लाह ताला की नेमत का इनकार करते हैं, उसका कुफ्र अख्तियार करते हैं। अल्लाह ताला की दी हुई नेमतें हैं, तो नेमत के मुकाबले में उसे चाहे इंसान को चाहिए कि शुक्र करे। शुक्र नेमत यही है कि नेमतों की कदर करें, अगर माल है तो उस माल में से गरीबों मस्कीनों फकरा इनके ऊपर खर्च किया जाए, अपने रिश्तेदारों पड़ोसियों हमसायों उनका ख्याल रखा जाए, अपने अल्लाह ताला ने अगर नेमत दी है औलाद की सूरत में उनकी अच्छी तरबियत की जाए, उनको जो है वो अच्छा पढ़ाया लिखाया जाए, उनको जो है वो एक अच्छा इंसान बनाया जाए, तो ये नेमतों के ऊपर की कदर की जाए, ना ये कि नाशुक्री की जाए और कुफराने नेमत किया जाए। और फिर फरमाया कि वयाबुदून मिन दूनिल्लाह मा ला यमलिकु लकुम लहुम रिज़्कन मिन अस्समावाति वल अर्ज़ शैयन वला यस्ततीउन, और फरमाया कि अल्लाह ताला ने इतनी नेमतें इंसान को दी, अल्लाह ताला जब नेमतें देता है, रिज़्क देता है, रोज़ी देता है, औलाद देता है, लेकिन ये क्या करते हैं, याबुदून मिन दूनिल्लाह, अल्लाह को छोड़कर दूसरों की इबादत करने लगते हैं। वो याबुदून, और वो इबादत करते हैं मिन दूनिल्लाह, अल्लाह के अलावा कि वो जो कि ना उनके लिए रिज़्क का मालिक है आसमान और ज़मीन में से किसी तरह का, वला यस्ततीउन, और ना ही वो उस काम को अंजाम दे सकते हैं। यानी अल्लाह ने तुम्हें रिज़्क दिया, अल्लाह ने तुम्हें औलाद दी, अल्लाह ने तुम्हें हैसियत दी, अल्लाह ने तुम्हें मकाम दिया, लेकिन अल्लाह को छोड़कर तुम अल्लाह के गैर की परस्तिश करने लगते हो, उसकी ही बात करते हैं जो कि तुम्हारे रिज़्क का मालिक नहीं है, ना आसमानों में से ना ज़मीन में से वो रिज़्क अता नहीं कर सकता, ना ही वो इस काबिल है कि रिज़्क दे सके, तो तुम उन बेशऊर बुतों की परस्तिश करने लगते हो, या अल्लाह के छोड़कर दूसरों को अपना माबूद बना लेते हो। कोई बुतों की परस्तिश करते थे, कोई आफ्ताब की परस्तिश करते थे, कोई मुख्तलिफ चीज़ों की परस्तिश करते थे, यानी अल्लाह ताला को छोड़कर तुम उन बुतों की, उन बेजान चीज़ों की कि जो आसमान और ज़मीन में तुम्हें रिज़्क अता नहीं कर सकते और ना सलाहियत रखते हैं कि वो जो है वो एक दाना भी उगा सकें, तो तुम भी ऐसी चीज़ों की परस्तिश करने लगते हो अल्लाह ताला को छोड़कर। और फिर फरमाया कि फला तज़रिबू लिल्लाहिल अम्साल, बस तुम अल्लाह के लिए मिसालें ना दो, इन्नल्लाह यालम व अंतुम ला तालमून, अल्लाह ताला जो है वो जानता तुम नहीं जानते, यानी अल्लाह ताला जो है वो के लिए तुम मिसालें, फला तज़रिबू लिल्लाहिल अम्साल, अल्लाह के लिए तुम मिसालें ना, अल्लाह ताला अपने के लिए तुम अपने महसूसात की रोशनी में मिसालें ना दिया करो,
کیوں مثالیں کیا دیتے تھے، کیا کہتے تھے کہ اللہ کی مثال کہتے تھے کہ اللہ کی بیٹیاں ہیں یا اللہ کے بیٹے ہیں یا اللہ کی بارگاہ میں رسائی حاصل کرنے کے لیے ہم بتوں کا، یہ بت جو ہم اس لیے ہم نے عبادت کرتے ہیں، ان بتوں کو ہم اللہ کی بارگاہ میں پہنچنے کے لیے ان کو ذریعہ قرار دیتے ہیں، اور پھر مثالیں دیتے تھے کہ خدا کی مثال دنیاوی بادشاہوں کی طرح ہے کہ جس کے بادشاہوں کے سامنے کچھ مقرب ہوتے ہیں، کچھ دربان ہوتے ہیں، کچھ ایسے افراد ہوتے ہیں کہ جن کے لیے سے بادشاہ تک پہنچا جاتا ہے، تو اسی طرح سے یہ فرشتے یا یہ بت جو ہیں یہ بھی دربان ہیں، یہ مقربین ہیں، اور ان کے ذریعے سے ہم خدا تک جو کہ پہنچنے ہیں۔ تو یہ اس طرح کی مثالیں دیتے تھے، تعویل کرتے تھے اپنی جو ہے وہ جہالت کی یا اپنے بت پرستی کی۔ تو فرمایا کہ اللہ کے لیے اس طرح کی مثالیں نہ دو، اللہ جانتا ہے تم نہیں جانتے، تم جاہل ہو، تم نادان ہو۔ اور پھر آگے خود ارشاد فرماتا ہے ضرب اللہ مثلا عبدا مملوکا لا یقدر علی شیء، کہ اللہ تعالیٰ تمہارے لیے مثال دیتا ہے، تم اللہ کے لیے مثالیں نہیں دو، اللہ تمہارے لیے ایک مثال دیتا ہے۔ وہ کیا؟ فرمایا اللہ مثال دیتا ہے کہ ایک غلام کی مثال دیتا ہے کہ عبدن مملوک، ایک غلام جو کہ مملوک ہے، جو دوسرے کی ملکیت میں ہے، لا یقدر علی شیء، یہ ایسا غلام ہے کہ جو کسی چیز پر قادر ہے، کچھ کام نہیں کر سکتا۔ ومن رزقناہ منا رزقا حسنا فہو ینفق منہ، اور دوسرا ایک شخص کی مثال کہ جو ایسا شخص ہے کہ جسے ہم نے رزق دیا ہے، رزق دیا ہے اپنی طرف سے، رزق حسنا، ایک اچھا رزق انہیں دے اسے دے رکھا ہے، اور وہ اس رزق میں سے خرچ کرتا ہے، ینفق منہ، اس رزق میں سے خرچ کرتا ہے، سرن و جہرن، چھپا کر بھی، آشکارا طور پر بھی، ہر حالت میں وہ اللہ کا رزق، اللہ کے دیے ہوئے رزق میں سے خرچ کرتا ہے۔ تو فرمایا کہ حل یستوون، کیا یہ دونوں طرح کے افراد مساوی ہو سکتے ہیں، برابر ہو سکتے ہیں؟ قطعاً برابر نہیں ہو سکتے۔ لہذا فرمایا الحمدللہ، تمام تعریفیں اللہ ہی کے لیے ہیں، بل اکثرهم لا یعلمون، بلکہ ان میں سے اکثر نہیں جانتے۔ تو اللہ تعالیٰ نے یہاں پہ مثال دی، یعنی اس باب میں صحیح مثال، یعنی وہ کہتے ہیں کہ فرمایا کہ تم اللہ کے لیے مثالیں نہ دو، اللہ تمہیں مثال دیتا ہے، اور صحیح طرح کی مثال یہ ہے کہ دو طرح کے مثال طور پر فراد ہیں، ایک مملوک ہے اور ایک مالک ہے۔ مملوک اور مالک برابر نہیں ہو سکتے۔ مملوک جس کے ہاتھ میں کچھ نہیں ہے، جو کہ غلام ہے، جس کا اپنا کچھ نہیں ہے، ٹھیک ہے، اور وہ کچھ نہ اختیار رکھتا ہے، نہ کچھ خرچ کر سکتا ہے۔ لیکن دوسرا جو مالک ہے، جس کو ہم نے رزق دیا ہوا ہے، اور وہ جو ہے اس چھپا کر بھی خرچ کرتا ہے، آشکارا بھی خرچ کرتا ہے، ہر طرح سے خرچ کرتا ہے، انفاق کرتا ہے۔ تو یہ کیا دونوں برابر ہو سکتے ہیں؟ برابر نہیں ہو سکتے۔ تو پھر فرمایا کہ الحمدللہ، تمام تعریفیں اللہ ہی کے لیے ہیں، یعنی یہ اللہ تعالیٰ نے ایک مثال دی کہ اللہ مالک حقیقی ہے، ٹھیک ہے۔ اگر کسی کے پاس کچھ رزق موجود ہے انسانوں میں سے، تو وہ اللہ کا دیا ہوا ہے، وہ حقیقی مالک نہیں ہے، وہ حقیقت میں مملوک ہے، وہ غلام ہے، ٹھیک ہے۔ جو حقیقی مالک ہے اور جو حقیقی مملوک ہے، یہ دونوں برابر نہیں ہو سکتے، ان کا برابر ہونا قابل تصور اور معقول نہیں ہے۔ ایک مالک ہے، وہ اپنا مال دوسروں پر خرچ کرتا ہے، اور دوسرا مملوک ہے، مملوک جو اپنا مال کسی پر خرچ نہیں کر سکتا، اس کے اختیار میں نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ تو کیا دونوں مساوی ہو سکتے ہیں؟ مساوی نہیں ہو سکتے۔ تو اسی طرح سے اللہ تعالیٰ کی ذات جو کہ علی الاطلاق مالک ہے، اور دوسرے جو کہ ہیں، چاہے وہ فرشتے ہوں یا جو بھی مخلوقات ہوں، وہ مملوک ہیں، وہ اللہ تعالیٰ کے سامنے جو ہے وہ اختیار نہیں رکھتے، تو لہذا کیسے مساوی ہو سکتے ہیں؟ تو ایک ظاہری مثال کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا کہ کس طرح سے تم اللہ کے سامنے ساتھ جو ہے وہ برابر قرار دیتے ہو، یا اللہ کے ساتھ شریک ٹھہراتے ہو، جو ہے وہ ان افراد کو کہ جو اختیار نہیں رکھتے، اپنا حساب سے اپنے لیے کوئی اختیار نہیں رکھتے۔ پھر ایک اور مثال اللہ تعالیٰ دیتا ہے، فرمایا کہ وَضَرَبَ اللَّهُ مَثَلًا رَجُلَيْنِ أَحَدُهُمَا أَبْكَمٌ لَا يَقْدِرُ عَلَى شَيْءٍ، اور اللہ تعالیٰ مثال دیتا ہے دو مردوں کی، کہ ان میں سے ایک جو ہے وہ گونگا ہے، وہ کسی چیز کے اوپر قدرت نہیں رکھتا،
وَهُوَ قَلٌ عَلَى مَوْلَاهُ، اور وہ اپنے مولا کے اوپر، اپنے آقا کے اوپر بھی بوجھ ہے، قل یعنی بوجھ ہے اپنے مولا کے اوپر. اَيْنَمَا يُوَجِّهُهُ لَا يَأْتِ بِخَيْرٍ، اس کا آقا اس کا مولا اسے جہاں پہ بھی بھیجتا ہے تو وہ کوئی بھلائی لے کر نہیں آتا، یعنی کسی کام کے لیے بھی بھیجے تو وہ کوئی کام ٹھنگ سے نہیں کر سکتا، کیونکہ ہے ہی گنگا، جدھر جاتا ہے وہ غلط ہی کام کر کے آتا ہے، نقصان ہی کر کے آتا ہے. اَيْنَمَا يُوَجِّهُهُ، جدھر بھی اسے بھیجتا ہے لا يَأْتِ بِخَيْرٍ، وہ بھلائی کے ساتھ نہیں آتا، یعنی کوئی ٹنگ کا کام نہیں کر کے آتا. حَلْ يَسْتَوِي هُوَ، کیا یہ مساوی ہے اور اس شخص کے کہ مَيَّام اور بلاد، جو کہ عادل کے ساتھ انصاف کے ساتھ حکم دے سکتا ہے، کیا یہ شخص اس کے مساوی ہو سکتا ہے جو انصاف کا حکم دیتا ہے؟ وہ عَلَى صِرَاطِ الْمُسْتَقِيمِ، اور وہ صراط مستقیم پر بھی قائم ہے. تو یہاں فرمایا کہ دو طرح کے افراد ہیں، ایک غلام ہے جو کہ گونگا ہے، بہرا ہے، اپنے مولا اپنے آقا کے اوپر بوجھ ہے، دوسرا ہے جو کہ بہترین عقل رکھتا ہے، شعور رکھتا ہے، عدل اور انصاف کے ساتھ بات کرتا ہے اور صراط مستقیم پر بھی ہے. تو ان دونوں افراد میں زمین آسمان کا فرق ہے. اللہ تعالیٰ یہ مثال دے رہا ہے کہ انسانوں میں دو طرح کے انسان ہیں، کچھ ایسے ہیں کہ جو اس گونگے بہرے جو ہے وہ غلام کی طرح ہیں، جو اللہ تعالیٰ ان کے اوپر ان کو رزق تو دے رہا ہے، انفاق تو کر رہا ہے، اللہ تعالیٰ سب کچھ دے رہا ہے، لیکن وہ ایک بوجھ ہیں، فقط زمین کے اوپر ایک بوجھ ہیں، اس سے زیادہ کچھ نہیں ہے، نہ اس کا فائدہ خود اس کے لیے ہے، نہ خدا کے لیے ہے، نہ کسی کے لیے کوئی منافع نہیں ہے، نہ مخلوق کے لیے اس کا کوئی فائدہ ہے. لیکن دوسری طرف سے ایک ایسا شخص ہے جو عدل اور انصاف کی دعوت دیتا ہے، تو وہ جو ہے وہ اور یہ غلام برابر نہیں ہو سکتے. تو اس طرح سے اللہ تعالیٰ نے جو ہے مثال کے ذریعے سے اور بات واضح کی کہ جو ہے وہ دو طرح کے انسان ہو سکتے ہیں. پھر فرمایا کہ وَلِلَّهِ غَيْبُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، اور اللہ کے لیے ہی آسمانوں اور زمین کے غیب ہیں، اور وَمَا أَمْرُ السَّاعَةِ إِلَّا كَلَمْحِ الْبَصَرِ، اور نہیں ہے قیامت کا معاملہ مگر آنکھ کی پلک چپکنے کا، یعنی قیامت جو برپا ہوگی ایک پلک چپکنے کی دیر ہوگی، او ہوا اقرب، یا اس سے بھی زیادہ قریب تر، یعنی قیامت کے بارے میں بار بار نہ پوچھو کب ہوگی، قیامت کا معاملہ اللہ کے اوپر ہے کہ کب قیامت ہوگی، اور جب قیامت برپا ہوگی تو اتنی آنن فانن ہوگی کہ ایک پلک چپکنے کی دیر درکار ہے، یا ممکن ہے اس سے بھی کم تر. ان اللہ علی کل شیء قدیر، بے شک اللہ ہر چیز کے اوپر قدرت رکھتا ہے، احاطہ رکھتا ہے. یہاں پہ بھی انسان کو متوجہ کر دیا گیا کہ اللہ کے ہاتھ میں قدرت ہے، وہ غیب و شہود کا مالک ہے، تمام غیبی امور میں تصرف کر سکتا ہے، قیامت کے بھی غیبی امور میں سے، اور فقط اللہ کی علم میں ہے کہ قیامت کب برپا ہوگی. لہٰذا تمہارا کام ہے جو ہے وہ اطاعت کرنا، تمہارا کام ہے عمل کرنا، انتظار میں نہ رک کے قیامت کب آئے گی، قیامت ہوگی، یہ یقینی ہے کہ قیامت برپا ہوگی، اور جب قیامت برپا ہوگی تو اس وقت ایک پلک چپکنے کی دیر ہوگی، یعنی اتنی تیزی سے اور اتنی اچانک قیامت آئے گی کہ مرمائے کہ ممکن ہے کہ اس سے بھی کم وقت میں قیامت برپا ہو جائے گی. کیوں؟ اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے، احاطہ رکھتا ہے، اور جو ہے وہ جب چاہے گا، جس وقت چاہے گا قیامت برپا کرے گا. تو یہاں تک کافی. اللہ تعالیٰ ہم سب کو قرآن کریم کو سمجھنے اور اس پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے.